आज नाना के घर पे हो रहा था बारिश और चिरकुट छतरी लेके आ गया मजा करने। लेकिन मैं यहाँ से चल देता हूँ वापस, क्योंकि मैडम बोली यहाँ मत मर जा घर। और अभी मैं जा रहा था कि चिरकुट बोला तू तो नौकरी पे आया था तो काहे जा रहा है। मैं बताया अभी जा रहा हूँ, शाम को आऊंगा मुर्गा खाने। आज नाना की तरफ हुआ है धुआंधार बारिश, लेकिन जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ तो झूरा पड़ा है। वापस आके देखा तो पूरा मोहाल वैसे पड़ा था। और अभी चलिए आप सबको एक चीज दिखाता हूँ। ये गड़ही में जो पानी दिख रहा है, आज से 13 दिन पहले हुआ था बारिश, जो अभी तक सूखा ही नहीं। हमारे तरफ तो आधा घंटा में पूर्ण हो जाता है। और मैं भूलपुलिंदर को आके बताता हूँ कि नाना के घर के तरफ तो आ गया है बाढ़। और ये बोका विश्वास नहीं करता तो ला के दिखाता हूँ टायर में लगा कचड़ा। फिर भूलपुलिंदर हुक्म करता है कि मौसम अच्छा है, चल पार्क में घूम के आते हैं। फिर हम दोनों मूडी आदमी चल देते हैं लुक लुकाने और आ जाते हैं पार्क में टाइम पास करने। लेकिन ये बोका आया है बहादुरी करने। ये सिर का बच्चा करने लगता है जिम और मैं कुछ देर चलाता हूँ ट्रक। इसका सिस्टम नहीं खत्म हो रहा था तो हम दोनों वापस आ जाते हैं हवेली पे। और अभी कुछ सामान पहुँचाना बाकी था तो लाद लूद के फिर से आ गया नाना के घर मुर्गा खाने।